अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब दोस्त? ठीक ठाक है, फिटफाट है। दोस्तों आज मैं हारूनाबाद शहर में मौजूद हूँ एक बर्ड शॉप पे, जो भट्टी बर्ड शॉप है माशाल्लाह हारूनाबाद में मौजूद है। और यहाँ कुछ मुर्गे, परिंदे, तोते, कबूतर मौजूद हैं। तो यहाँ मैं आया था, तो मैंने कहा कुदरती मैं आया था अपने किसी काम के लिए, तो सोचा दोस्तों को यहाँ के बर्ड्स दिखाऊं। तो आओ मैं आपको शौक करवाता हूँ। सबसे पहले आपको दिखाता हूँ मुर्गे, तरह तरह के मुर्गे माशाल्लाह। ये आप देखें कितने प्यारे मुर्गे हैं। माशाल्लाह मुर्गे काफ़ी मौजूद हैं इनके पास। ये हारूनाबाद में शॉप है। इनके पास मुर्गों के अलावा दूसरे भी जानवर हैं, वो भी आपको दिखाते हैं। और इनके पास पिंजरे, उनका सामान, बर्ड्स के लिए जो भी होता है वो भी मौजूद है, आप खरीद सकते हैं। ये शॉप है, उनका नंबर भी वाज़ेह है और नाम भी वाज़ेह, आप देख सकते हैं। ये मुर्गे आपको दिखाए हैं मैंने, ये आप मज़ीद देखें। ये माशाल्लाह कबूतरों की कोई नस्ल है, चेक करें आप कितनी प्यारी है। ये मुर्गियों की भी अच्छी नस्ल है माशाल्लाह, चेक करें कितने प्यारे प्यारे बर्ड हैं माशाल्लाह। दिल खुश होता है देख के। ये देखें, ये कबूतर है, ये लक्के कबूतर है माशाल्लाह, वाइट, सुभान अल्लाह। ये बटेर हैं, फार्मी बटेर सफ़ेद कलर में। ये फार्मी बटेर है, ये देखें। ये बतखें हैं माशाल्लाह। हमारे हारूनाबाद शहर में ये ऐसे जानवर माशाल्लाह। ये चेक करें कितने प्यारे कबूतर हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। कलर चेक करें इनके, ये देखिए कितना प्यारा जोड़ा है। वो जो मस्ती कर रहा है वो नर है, ये वाइट वाली मादा है माशाल्लाह। चेक करें, शौक चेक करें, खूबसूरती चेक करें कुदरत के माशाल्लाह। ये चेक करें, सुभान अल्लाह, क्या कारागरी अल्लाह ताला की माशाल्लाह। ये चेक करें, सुभान अल्लाह, क्या बात है। ये चकोर है माशाल्लाह माशाल्लाह। चेक करें इसकी हाइट माशाल्लाह, बेहतरीन मुर्गा है, ये फाइटर लग रहा है।
माशाल्लाह। ये पिजन बैठे हुए हैं, खूबसूरत कबूतर है, ये भी मौजूद है। इसके अलावा इनके पास बॉक्स भी मौजूद है, ये राह के लिए, कॉकटेल के लिए और दूसरे अपने काठे तोतों के लिए। ये भी आप खरीद सकते हैं। ये पिंजरे भी मौजूद है, इस शॉप पे आप पिंजरे ले सकते हैं, छोटे बड़े, रेट इनके मुनासिब है माशाल्लाह। काफ़ी सामान पड़ा है इनके पास हरुनाबाद। ये इंटर होते ही शॉप है। ये टर्की चेक करें माशाल्लाह, ये नर है और ये पीछे वाली माता। इसके नर की पहचान ये, इसके जो नोज़ के आगे जो लटक रहा है, बना हुआ है ना, ये गोश्त सा लटक रहा है ना, ये इसकी नर की पहचान है। ये मादी है। ये देखें, ये नखरे दिखा रहा है हमें और कैमरे की तरफ देख रहा है, बाल खड़े किए हैं। हाँ हाँ, ये हम आपकी मादी को कुछ नहीं कहने वाले, सिर्फ आपकी तरह वीडियो बना रहे हैं भाई, गुस्सा ना करो। ये चेक करें, एक ये जोड़ा कैसे खूबसूरत माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। दिल खुश होता है, अल्लाह ताला ने क्या क्या चीज़ें बनाई हैं। बस आप दोस्तों को ये छोटी सी कोशिश थी। ये बतखें हैं, शरीफ जानवर बैठी हुई हैं माशाल्लाह। तो उनके पास पिंजरे वगैरह, ये बॉक्स वगैरह सब कुछ मौजूद है, आप ले सकते हैं माशाल्लाह। बाकी छोटे परिंदे बजीज वो अंदर है, तो ये बाहर ज़्यादा मोस्टली बाहर ही परिंदे हैं। मुर्गे चेक करें माशाल्लाह, कैसे बाहर धूप में रखे हुए हैं। मौसम अब गर्म हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता। तो ओके दोस्तों, ये आप लोगों के शौक़ के लिए मैं हरुनाबाद आया था। मैंने कहा चलता चलता आपको ये दिखा दूँ। मुर्गों के शौकीन, असील मुर्गों के शौकीन और दूसरे परिंदों के शौकीन, और कोई दोस्त जो इर्द गिर्द है हरुनाबाद के, वो लेना चाहता है सामान बर्ड के रिलेटेड, तो इस शॉप पे आ सकता है। ये अच्छी शॉप है, सामान है इनके पास। ओके, आप सब लोग अपना ख्याल रखो, अपने इर्द गिर्द ख्याल रखो। ओके, अल्लाह हाफिज़।